इधर देखो ये चर्चा है उड़ीसा के मुजाहिद का, मुकम्मल ये मुकम्मल ये उड़ीसा है। आवाज बढ़ा दो कि मुकम्मल ये उड़ीसा है, उड़ीसा के मुजाहिद का, उड़ीसा के मुजाहिद का। अंधेरे में चमकता है, उजाले में दमकता है। अंधेरे में चमकता है, उजाले में दमकता है। कसम से ऐसा चेहरा है उड़ीसा के मुजाहिद का, कसम से ऐसा चेहरा है उड़ीसा के मुजाहिद का, कसम से चेहरा है उड़ीसा के मुजाहिद का, मुजाहिद का, उड़ीसा के मुजाहिद का, उड़ीसा के मुजाहिद का। कसम से चेहरा है उड़ीसा के मुजाहिद का, उड़ीसा के मुजाहिद का। कसम से ऐसा चेहरा है उड़ीसा के मुजाहिद का। मिला है उन का शजरा हजरते अब्बास से जाकर, मिला है उन का शजरा हजरते अब्बास से जाकर, मिला है उन का शजरा हजरते अब्बास से जाकर। बड़ा ऊंचा घराना है उड़ीसा के मुजाहिद का, बड़ा ऊंचा घराना है उड़ीसा के मुजाहिद का, उड़ीसा के मुजाहिद का। और एक शेर समाप्त कीजिएगा, कह दीजिए सुभान अल्लाह, और मोहब्बत से कह दीजिए सुभान अल्लाह। लिबासे खाक सारी में जो तेरे पास रहते हैं, लिबासे खाक सारी में जो तेरे पास बैठे हैं, लिबासे खाक सारी में जो तेरे पास रहते हैं।
वो तो प्यारा नवासा है उड़ीसा के मुजाहिद का। वो तो प्यारा नवासा है उड़ीसा के मुजाहिद का। मुकम्मल ये उड़ीसा है उड़ीसा के